breathe out, सांस लें, छोड़ें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल कायरो क्रैक्स में, जहां पर आपको मिलेंगे दुनिया के सबसे बेहतरीन कायरो प्रैक्टिशनर्स और उनके द्वारा किए गए ट्रीटमेंट। इनकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहां से आप इन्हें डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, चैनल को बनाने का मकसद एजुकेशन और एंटरटेनमेंट है, तो आप इनमें से किसी भी ट्रिक को अपने आप करने की कोशिश ना करें। तो मिलते हैं वीडियो के अंत में। और आज आगे हैं हमारे साथ डॉक्टर हरीश ग्रोवर। सांस लें, छोड़ेंगे, फिर से लें, छोड़ें। यस, परफेक्ट। सांस लें, फिर से छोड़ें। सांस लें, फिर से छोड़ेंगे। यस, breathe in, breathe out. Are you okay? सर मुझे घर वापस खुद जाना है। फिर से सांस लें, छोड़ें। सीधा लेटें प्लीज। साइड में स्पाइनल डिकम्प्रेशन करेंगे हम लोग। लिफ्ट योर नेक अप प्लीज। डाउन। पीछे से स्ट्रेच आया। हाँ, तो ये जो नर्व्स दबती हैं या जो हंच बनता है जिससे नेक थोड़ा सा आगे आता है, उसके लिए हेल्पफुल रहता है। ये सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस के लिए भी हेल्पफुल रहता है और डिस्क बल्ज में भी रहता है। नसें खुल जाती हैं इससे। राइट, लूज कर दो, लूज कर दो। यस, वेरी गुड। थोड़ा थोड़ा स्लाइड डाउन, नीचे जाएगा। Easy, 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 easy. Breathe in, breathe out. Perfect. Just a second, just a second. Just easy, easy, easy. छोड़ दें, लूज कर दें। सांस लें, छोड़ें। इस वाले को भी करेंगे। जस्ट इजी, यहाँ पे लूजन आउट। यस, परफेक्ट। लूजन आउट। इसके अंदर मुड़ा दो। हाथ यहाँ रखते हैं, थोड़ा पीछे जाएगा। इसको नहीं, थोड़ा सा आगे आगे और आगे और आगे और आगे और आगे। दैट्स राइट। ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन अगेन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ आउट, ब्रीथ आउट। यस, आई प्लीज। यहाँ रखिए, पीछे की तरफ आ जाए। Breathe in, breathe out. Yes. No, not this way, not this way. आपके हाथ बहुत ठंडे हैं। यहाँ रखें, इसके अंदर, इसके ऊपर फोरहेड, इसके ऊपर रखें मैंने। इस पर लॉक रखिए, लॉक रखिए इसको, ठीक है। ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद इन, आउट। यस, डाउन प्लीज। मेरी तरफ टर्न कर जाए साइड में, ऐसे पकड़िए।
पहले राइट साइड के पल्स को फिक्स करेंगे, ठीक है? राइट यहाँ पर सीधा छोड़ दें, सांस लेंगे या छोड़ें, उस तरफ जाइए, कम और एच, कीप ऑन कमिंग, कीप ऑन कमिंग, कीप ऑन कमिंग। इसको नीचे ड्रॉप करते हैं, नीचे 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 नीचे, yes। इसको यहाँ पे छोड़ दें, जस्ट इजी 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 कर दो, बस इजी कर दो, सांस लें, छोड़ें। तो हमने क्या क्लॉकवाइज फिक्स किया है, रोटेट इसको, ऐसे था, इसको ऐसे किया, इसको ऐसे टेढ़ा करा ताकि दोनों फैल जाए, जिससे दोनों की हिप की मोबिलिटी अच्छी हो जाएगी। दोनों करके देखिए, ये भी करके देखिए, स्ट्रेच अब फ्री होगा दोनों का, दोनों खोलेंगे तो फुल फीलिंग डिफरेंस, स्मूथ घूम रहा है अच्छे से। बैठ जाए प्लीज, लूज तक ये वाला अल्पो दीजिए, ये वाला अल्पो दीजिए, परफेक्ट। ऐसे हाथ करेंगे, ये वाला ये ओके। गर्दन की मोबिलिटी देखिए, दोनों तरफ से गर्दन कैसी है, रेस्ट्रिक्शंस लग रहा है कहीं लेफ्ट या राइट में, बताओ मुझे। पीछे करने में लग रहा है, लेफ्ट राइट में घुमा के देखिए, लेफ्ट राइट में नहीं लग रहा है, ठीक है, पीछे करने में लग रहा है। लूज कर दें, लूज ना, यस, इजी, यस, परफेक्ट। डॉक्टर रवि शिंदे। ये 4 ये 5 इनको तकलीफ है, यहाँ पे पेन हो रहा है मैडम, यहाँ पे ना, ओके, रिलैक्स, रिलैक्स, छोड़, छोड़, रिलैक्स, सांस लीजिए, छोड़ो, सांस लीजिए, छोड़ो, रिलैक्स, छोड़ो, रिलैक्स, नो, थोड़ा कमर को आगे लीजिए, थोड़ा सा ऐसे, इस तरह से, ये आराम से, इस तरह से, सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स,
कुछ नहीं, बॉडी को लूज छोड़ना है, ठीक है, बिल्कुल रिलैक्स। सांस लीजिए, छोड़िए। रिलैक्स। सांस लीजिए, छोड़िए। ओके, रिलैक्स, रिलैक्स। चलने का नहीं है, जगह पे खड़ा होना है। ओके, ठीक है, रिलैक्स। मैडम आपका नाम क्या है? करिश्मा स्वप्निल फर्जी। फर्जी। अच्छा, आपको क्या तकलीफ थी? मेरे को बैक का प्रॉब्लम था और नेक का प्रॉब्लम था। नेक का प्रॉब्लम था। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें ताकि आने वाली नई वीडियो आते ही आपको पता चल जाए। और मिलते हैं अगले नई वीडियो में। धन्यवाद।